टोरंटो के साथ स्कारगो से एक बात पर खुशामदीद। स्ट्रॉन्ग वेदर वार्निंग, स्नो स्लज, फ्रीजिंग रेन। स्कूल की छुट्टी हो गई है, बच्चे सामने से आ रहे हैं या और घर जा रहे हैं। आप देख रहे हैं एक्टिविटी। टाइम हुआ है जनाब 3:23 और तारीख है 15 दिसंबर। इस्लामिक कैलेंडर की तारीख है 21 और मंथ है जमादुल अव्वल। सूरज निकला 7:44 पे, गुरूब होगा 4:40 पे। गाइस बच्चे हैं ना, बच्चे कहते हैं ना मन के सच्चे। तो सोचा कि मौसम के बारे में बता दूँ। जैसे स्नो कीचड़ हो गई है, स्नो बूट्स पहने हुए मैंने। ओह चलना बहुत मुश्किल हो रहा है यार इस वक्त। ये वाटरप्रूफ मैंने कवरिंग रख ली थी सर के ऊपर, क्या जो गर्म कैप है इसकी वजह से भी पहना हुआ हूँ ना, लेकिन वो टिकने नहीं दे रही हवा। इसका एक तरफ से स्ट्रिंग कहते हैं कि वो निकल गया है, तो वो धागा या रस्सी जिससे वो चेहरे पे सिक्योर हो जाती है। अल्लाह का नाम लेके चलते हैं। आज तो यार बड़ा मसला हो रहा है चलने में। ये वीडियो बनाना कहीं महंगा ना पड़ गया आज। अल्लाह खैर करेगा अल्लाह। और ख़ुद भी इंसान को नहीं कूदना चाहिए, तो अन्य बुला हो जाए। मैंने बोला पता नहीं मेरे लिए रुक रहा है, असल में आगे ट्रैफिक जाम है, वो इसलिए रुक रहा है। इम्पॉसिबल आज तो चलना है यार। बहुत बच के चलना पड़ेगा आज। कहने को जो वाटर प्रूफ है, लेसेस के साथ जो इस तरह करके ऊपर लगा था, इसको खींचते हैं जूता टाइट हो जाता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि मेरा चैनल एक्टिविटी है। सुबह से शाम तक ज़िंदगी में जो कुछ होता है ये मुझे शेयर करना अच्छा लगता है, इसका जिक्र करना, बात करना, स्टोरी बनाना, वीडियो बनाना, इस पर मुझे अच्छा लगता है। अगर आपको मेरी कोशिश पसंद आए तो बहरहाल मेहरबानी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करना मत भूलिएगा। इसके अलावा ऑल नोटिफिकेशन के साथ बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि तमाम आने वाली वीडियोस की इत्तला आपको बर वक्त मिलती रहे। अगर आपको मेरी कोशिश नहीं भी पसंद आती है, मगर अब YouTube के एल्गोरिथम की वजह से हमारे रास्ते टकरा गए हैं, तो बहरहाल मेहरबानी जाते जाते कमेंट कर दीजिए। आपके इस कमेंट से किसी का भला हो जाएगा, सीखने का मौका मिलेगा और इंशाल्लाह मैं बेहतर करने की कोशिश करूँगा। तो
वो उस पर लिखा हुआ है 3M वाटर प्रूफ, उसमें से तो पानी अंदर सीप कर चुका है कंफर्म, और यह पानी है बर्फ़ मिला हुआ। क्या करेगा बंदा इसमें? ब्रांड है कॉलेज स्प्रिंग। इसी साल के जो शुरू में सर्दी थी उसमें ये लिया था। उस वक्त मुझे अंदाज़ा था कि ऊपर से तो पानी इसमें जा रहा है, तो कहीं से भी। अरे यार निकल गई है बस। इसमें चले जाते थोड़ा आगे। आज कंस्ट्रक्शन वाले भी भाग गए। उन्होंने यहाँ पे अपनी ये लगाई थी ना ब्लैक कलर की, ऐसे छुपाने के लिए। तो इस तरह से कंस्ट्रक्शन है भाई। मशीन उधर वो घर देख रहे हैं, वो तो लकड़ी के तकरीबन तैयार ही हो चुके हैं। नहीं, स्ट्रक्चर तैयार हो चुका है, मतलब सारा लकड़ी है। ऐसे क्रॉस नहीं करना चाहिए। अब इतना पानी, इतनी फ्लड। पीछे भी कंडीशन, हालत आप देख लो, स्नो पड़ के ना पिघल रही है जैसे। सर्दियों में ये रास्ता बड़ा ख़तरनाक हो जाता है। अभी तो जैसे पिघल रही है ना बर्फ़ गिर के, फ्रीजिंग रेन हो रही है, जो भी है, टेम्परेचर ग्राउंड का प्लस में होगा। तो ये जो जहाँ से गाड़ियाँ क्रॉस कर रही हैं ना, पार्किंग से निकल रही हैं, उस पर जो ये नरम नरम सी बर्फ़ पड़ी होती है ऐसी, तो गाड़ियाँ जा के ना प्रेस हो चुकी होती, गाड़ियाँ जा के प्रेस हो चुकी होती है, तो पत्थर बन गई होती है। आप मिसाल ऐसे लो, ये नरम बर्फ़ उड़ा रहे हो, खेल रहे हो, मज़े कर रहे हैं लोग, मज़े कर रहे हैं, और एक घर में आप अपने बर्फ़ जमाते हो बर्तन में। जैसे हम पाकिस्तान में प्लास्टिक का कोई बर्तन फ्रीजर में रख देते थे, या हो ये बड़ा ख़तरनाक होता है रोड के साथ गुजरने। कोने में जब पानी जमा होता है ना, तो वो कितनी सख्त होती थी ना वो बर्फ़, कि उसके ऊपर आप थोड़ी देर हाथ रख के देखो, जब वो कहते हैं ना आपका हाथ हथेली ऐसे
और उस बर्फ़ के दरमियान जो भी पानी होगा या मॉइस्चर निकल जाएगा, जम जाएगा, तो हाथ चिपकने लगेगा उस बर्फ़ के ऊपर। बहरहाल वो बर्फ़ कितनी सख्त होती है, अगर वो बर्फ़ ऐसे पूरे पे अब यहाँ से वहाँ तक जैसे मैं चल रहा हूँ बिछा दो, तो आप मुझे उस पर चल के दिखाओ, गिर भी नहीं कर सकते आप। तो ये फ़र्क हो जाता है ऐसी जगहों पे, क्योंकि बार बार गाड़ियाँ गुजरती हैं, बार बार गाड़ियाँ गुजरती हैं, सख्त हो जाती है, जम जाती है ना। सबवे स्टेशन भी चल रहा होता ना, तो इस तरह लाइन 3 बस, लाइन 2 बस चलना शुरू हो जाती है। यानी वो जो जिस पोर्शन में सबवे बंद होगा, उस पॉइंट एक कोने से दूसरे कोने तक जहाँ तक बंद होगा, तो सर्विस आपको लेके जाएगी। आगे उसने लिख दिया होता है कहाँ तक लेके जाएगी। और ये भी होता है दूसरा कि अगर उसने आखिर तक जाना है, तो जितने बीच में रास्ते में सबवे आएंगे, स्टेशन आएंगे, वो बंद है, तो वो उनको टच करती भी जाएगी ना, वरना उस स्टेशन पे खड़े हुए लोग तो पार हो जाएंगे भाई। अब आप बोलेंगे जब सबवे बंद है, क्या सोचेंगे कि सबवे बंद है तो लोग क्यों खड़े होंगे भाई उन सबवे पे। भाई यहाँ कनेक्शन बसों के ज़रिए होता है ना, तो बसों से तो लोग उतरे हुए होते हैं। और ज़्यादा ख़राब हो जाएगा जिस तरह पिछले साल 17 जनवरी को था, तो भाई फिर तो आप कुछ भी नहीं कर सकते, चल भी नहीं सकते, घूम फिर भी नहीं सकते, आ जा भी नहीं सकते। आराम से बर्फबारी होती रहे ना। खैर अभी देखो चल रहा हूँ कितना है, क्या लग रहा है। चलो आगे कुछ होता है तो आपको दिखाऊंगा। ये बर्फ की गाड़ियाँ भी निकल आई हैं, ये सब क्लियर कर देती हैं। सरकारी गाड़ियों का काम होता है ये बर्फ को क्लियर करना, इस तरह रोड या अंदर की रोड क्लियर करना, ये ड्राइववे, ये सारा आपका लॉट, पार्किंग लॉट, ये सब क्लियर करना आपकी जिम्मेदारी है। उस पानी में चलने से अच्छा बंदा यहाँ चल रहा भाई। अभी मैं तो चल रहा हूँ ना, यही बर्फ समझो दबेगी दबेगी और बंदे चलेंगे, दबेगी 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 दबेगी, फिर वो तब्दील हो जाती है ढूंढर में, यानी सख्त हो जाती है। नहीं आपको फिर देखो लोग जो है ट्रैक्शन लेने के लिए ना उधर से चले, मैं भी चल जाता हूँ उधर से।
खाना और पानी में चलता रहता। ये है वो मशीन जो भाई अंदर उनकी पार्किंग लॉट पर काम कर रही है। ये थोड़ा सा एम बनाएगा, उस हिस्से को क्लियर करेगा घर में। पीछे इसके ये लगा होता है, इससे नमक गिर रहा होता है, मतलब गिरहारी होती है, वो कहते हैं ना छड़क रही होती है। क्योंकि यार मुझे याद है, पता नहीं, एक तो ये है कि BBC उर्दू और इसी तरह शायद फ्रांस या DW का भी है उर्दू। यार जितनी सही उर्दू वो बोलते हैं ना, हम लोग जो बोलते हैं, गाड़ी का कलच है। तो क्योंकि अभी तक मैं GoPro 7 यूज़ कर रहा हूँ ना, तो सर्दी की वजह से मुस्तकिल और तो हवा भी लग रही होती है, बाज़ा फेस हो रही होती है, तो बंद हो गया था। तो मैं जिक्र कर रहा था BBC पे जितनी खालिश उर्दू यार बोली जाती है ना, यार मज़ा आ जाता है। मैं जिस तरह बात कर रहा हूँ कि, तो मैं ये डिस्कस कर रहा था आपसे कि आज जो है ना यार मौसम ज़बरदस्त है, ठंडे का दिन है। अभी यार इस तरह ना चाहते हुए भी ना इंग्लिश के अल्फाज आते हैं बीच में, मज़ा नहीं आता। तो भाई मैंने सोचा थोड़ा सा रात का भी ऐड कर दूँ। ये कौन सी गाड़ी आ रही है भाई? इस वक्त जो है ना सुबह के तकरीबन 5:35 हो गए और आप देख रहे हो क्या हाल हो रहा है। वो लग रहा है इनके पास भी ना पैसे ख़त्म होते जा रहे हैं, क्योंकि यूक्रेन की वॉर में जा रहे हैं ना। किसी को बुरा लगे तो माजरत, अपने मकसद के लिए लगा रहे हैं। उसकी आज़ादी और उसकी फ़ाइट से किसी का कोई लेना देना नहीं है। देखो क्या हालत हो रही है यार। फुटपाथ पे इनके तो साथ करने वाला कोई नहीं। रोड के ऊपर इतनी अभी तक फैली हुई है, बुरी तरह कीचड़ है तो ना पूछो। तकरीबन 10 मिनट में फजर का टाइम हो जाएगा वैसे, क्योंकि यहाँ पे ज़रा हनफी तरीके का वो सामने मस्जिद है ना, वो उस पर चलते हैं, तो वो तो 6:30 बजे ही नमाज़ करते हैं। और नहीं तो ठीक है, वो उसके अंदर ही होती है जो टाइम होता है। तो बहरहाल ये हालत बनी है भाई, और हवा इतनी चल रही है वो ना पूछो। ये इतना सा बनाने के लिए मैं सिर्फ बाहर निकला था। ये देखो बैंक के ATM वगैरह की हालत पूरी तरह कीचड़ है ना, साफ़ करने वाला कोई नहीं।
चलो मैं भी इस पर चल लेता हूँ, हीरो बनने की ज़रूरत नहीं। ज़रा से चलने में वो हो गया। बार आज मेरे वाटर प्रूफ जूतों ने ना धोखा दिया। जिन जिन ये वाला से आपने खुद क्लियर करना होता है ना, तो ये जिनकी कॉन्ट्रैक्टिंग होगी या जिनके एम्प्लॉय होंगे वही साफ़ कर रहे होंगे। इतनी बुरी हालत है। क्या कर सकते हैं भाई साहब भी लगे नहीं, जैकेट भी पहनी हुई है, फ्रेश होगी। ये फ्रेश करो ग्रोसरी स्टोर है। भागता हूँ, हाथ फ्रीज होने लग गए। ठंड वैसे इतनी ज़्यादा नहीं है, ठंड इतनी ज़्यादा होती तो जम जाता, लेकिन अगर ये पानी जमेगा ना भाई तो बन जाती है ब्लैक आइस, जो मैंने पहले जिक्र किया ना। एक नरम मुलायम बर्फ़ क्या होती है और घर में आप फ्रिज में बर्फ़ जमाते हैं वो क्या होती है, दोनों में कितना फ़र्क होता है तो नहीं फ़र्क होता है। अगर ये उस फ्रिज की बर्फ़ की तरह पानी जम जाएगा तो फ्रिज की बर्फ़ की तरह हो जाएगा, कोई कदम भी नहीं रख सकता। एक्शन कैमरे की बैटरी का ये है, दिन में बंद किया था उसके बाद चार्ज भी नहीं किया ना। मैं नहीं समझ रहा था कि दोबारा चार्ज करना पड़ेगा, आज कुछ मज़ीद फिल्माऊँगा, लेकिन सोचा कि फिल्मा लेते हैं। तो वही दोबारा ऑन किया जो बार बार बंद हो रही थी, तो 45% बैटरी शुरू हो गई, 45% पे। BBC वाली मैंने बताई ना भाई, अच्छी अपनी खालिश लैंग्वेज बोलो तो मज़ा आता है, इतना अच्छा लगता है। आप भी सुन के देखो, मज़ा आता है बंदे को। क्या सफाई हुई आप खुद देखो यार, बात तो यार क्लियर लगे ना। ये देखो रोड पे नहीं है पैसा वैसा भाई, खा रहे हैं सियासतदान, पॉलिटिशियन, एडमिनिस्ट्रेटर ठेके दे दे के। यहाँ पे दुनिया में इंसान सब वही है ना, वही नेचर है, फितरत है, वही नाजायज़ फ़ायदा उठाना है, बेईमानी है, चोर बाजारी है। यहाँ पे ज़रा फिर भी सिस्टम चल रहा है तो इतना पता नहीं लगता है। पूरा दिन गुजरने के बाद अब आए हो सफाई करने, मजाक कर रहा हूँ। ये आप देख रहे हैं ना, सफाई हुई है पहले। चलो भाई घर जाते हैं, बर्दाश्त नहीं हो रहा अपना अब तक, ये नहीं इतना ही। बाकी मैं खुद ऑफिस तो पहले ही कर चुका हूँ। और ये इमरजेंसी लाइट गाड़ी के ना, ये ऑरेंज लाइट होती है यहाँ पे, जो हुकूमत के अलावा की होती है, उस पर ऑरेंज लाइट होती है, बर्फ़ वगैरह साफ करने वाली। भी घुस जाते हैं, उस बेचारे को डिस्टर्ब करें। ये देखो, ये हालत जो है ना, ये बहुत डेंजर हुई है। ये मेरे जो फ्लैट्स हैं, अपार्टमेंट, इनके बाहर की हालत देखो, क्या सफाई की होगी इन लोगों ने। ये हालत हुई है कि रास्ता इसमें जो है ना पूरा जूता अंदर धंस रहा है, इतना पानी जमा हो गया। ये स्लश तो वो तो क्लियर करो जो बर्फ़ है यार। एक गार्बेज की गाड़ी थी, तो भाई इतनी कहानी है कि बार बार बंद हो रहा है। सुबह से शाम तक ज़िंदगी में होता है, इसका मुझे बात करना, जिक्र करना अच्छा लगता है, इसलिए चैनल एक्टिविटी लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट कर देना। नहीं भी पसंद आए, अगर गुजर जाते थे कमेंट कर दो, किसी का भला हो जाएगा। अपने प्यारे का ख्याल रखो।